हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए आर्मी ट्रक। ये देखिए गाइस, ये कितना बड़ा है और कितना चौड़ा लंबा भी है। तो गाइस कमेंट आ रहे थे इतने सारे कि आर्मी ट्रक लेके आओ बड़ा वाला, आर्मी ट्रक लेके आओ बड़ा वाला, भैया आर्मी ट्रक लेके आओ बड़ा वाला। तो गाइस मैं ले आया आर्मी ट्रक बड़ा वाला। ये देखिए गाइस, इसमें आगे सामने देखिए क्या दिए हुए हैं चीज़। यहाँ पे लिखा हुआ इंडियन आर्मी। और देखिए गाइस इसके सस्पेंशन, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए गाइस, ये 1000 का मिलेगा मुझे। ये देखिए गाइस, ये देखिए इसके बम्पर, ये देखिए, ये रहा, ये रहा, ये देखिए पीछे पीछे देखिए, ये देखिए गाइस कितना मजबूत है। तो गाइस और ये है जो इसके मोटे मोटे टायर की खासियत है गाइस। और ये कभी निकलेंगे भी नहीं भाई। मैं आपको बैठ के दिखा देता हूँ भाई, मैं आपको बैठ के दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, देख सकते हैं आप गाइस। ये देखिए, ये देखिए, और गाइस ये देखिए इसका, ये देखिए शॉकर सस्पेंशन, ये देखिए, ये देखिए। दुआ शॉकर इसका मुझे बहुत अच्छा लगा गाइस। और मैं एक और बात बताऊँ आपको इसकी, ये जो है ना ब्लैक प्लास्टिक, इस पे ब्राउन पेंट चढ़ रखा है, ये इसलिए ऐसा लग रहा है आपको। और ये ब्लैक प्लास्टिक जो है ना टूटेगी भी नहीं, जितना भी आप इस पे जोर लगा लो। और नीचे से आपको दिखा देता हूँ ऐसा, ये देखिए गाइस पूरा ब्लैक ब्लैक है पूरा। ये देखिए गाइस इसके 8 टायर हैं, इसके 8 टायर गाइस। ये देखिए 4 इधर और 4 इधर। भाई मतलब आपको समझाऊँ कैसे भाई, बहुत बड़ा है ये, भारी बहुत है। और भारी सही में बहुत है। आप सोच रहे होंगे मैं एक्टिंग कर रहा हूँ, भाई सही में भारी है ये। भाई अगर ये ट्रक आपको भी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिंक पड़ा हुआ है, आप जाके वहाँ से इसको खरीद सकते हैं। और मेरा वो, आप कमेंट बॉक्स में जाएंगे, मतलब लिंक डिस्क्रिप्शन लिंक में जाएंगे तो आपको 25 रुपये का बोनस मेरी तरफ से मिलेगा गाइस। और ये देखिए गाइस, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे स्टिकर भी चढ़े हुए हैं। ये देखिए किसी लड़की का स्टिकर चढ़ा हुआ, और यहाँ पे आर्मी ऑफिसर्स की वर्दियों के वो टैटू छपे हुए हैं। ये देखिए यहाँ पे लिखा है आई एम अ सोल्जर, वन शूट ऑन किल, नो लक प्योर स्किल। और देखिए गाइस यहाँ पे ये देखिए क्या लगा हुआ है। और अगर गाइस आपको भी चाहिए तो कमेंट वो डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है, जाके ले लीजिए, जाके ले लीजिए इसको। ये है मॉन्स्टर ट्रक जैसा ही बिल्कुल। तो गाइज आपको ये वीडियो अच्छी लगी या नहीं लगी, ये आप मुझे लाइक शेयर सब्सक्राइब तीनों चीज़ कर दीजिएगा। गाइज आपको ये वीडियो अच्छी लगी या नहीं लगी, ये कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी होगी अच्छी बात है, नहीं अच्छी लगी होगी तो मैं दोबारा से और अच्छी बनाने की कोशिश करूँगा। तो तब तक के लिए बाय बाय गाइस।